सीनियर डिप्टी ब्यूरो चीफ प्रोफेसर खुर्शीद अली और डिप्टी ब्यूरो चीफ ज़हीर अब्बास ने इंसानियत की खिदमत की आला मिसाल कायम करते हुए रूरल हेल्थ सेंटर दीना को ज़रूरी अद्वियात का अतिया दिया, जबकि इलाके की मुस्तहिक बेवा ख़वातीन में खुद कफ़ालत के लिए सिलाई मशीनें भी तकसीम की। असिस्टेंट कमिश्नर दीना सफ़ा आबिद ने तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। कल्बी वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से सैयद ज़ुल्फ़कार हुसैन शाह और मोहतरमा खातून सैयद ने भी तकरीब को रौनक बख्शी। ये अमर को शायद है कि दोनों सहाफ़ियों ने अपनी ज़ाती काविशों से रूरल हेल्थ सेंटर दीना के मरीज़ों के लिए बुनियादी और ज़रूरी अद्वियात मुहैया की, जिनसे सैकड़ों अफराद को मुफ्त इलाज की सहूलत मुयस्सर आएगी। इसके अलावा इलाका की नादार और बेवा ख़वातीन को बाइज़्ज़त रोज़गार के मौक़े फराहम करने के लिए उन्हें सिलाई मशीनें अतिया की। इस इक़दाम का मकसद ख़वातीन को खुद कफ़ील बनाना और उन्हें मुआशी सहारा फराहम करना था। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर दीना ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए दोनों सहाफ़ियों के इस इंसान दोस्त इक़दाम को सराहा और शुक्रिया अदा किया। समाजी हलकों, मकामी नुमाइंदों और शहरियों ने दोनों सहाफ़ियों की इस फलाही सरगर्मी को सराहते हुए कहा कि मुआशरे में मस्बत तब्दीली लाने के लिए इस किस्म के इक़दामात काबिल तकलीद हैं। उन्होंने दीगर साहिब इस्तात अफराद से भी अपील की कि वो आगे बढ़कर नादार तबके की मदद करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सब, मेरे साथ प्रोफेसर खुर्शीद साहब, डॉक्टर जवाद, हमारे DDHO साहब, मेरी बहन शाहजी, मेरे भाई और मेरे तमाम सहाफ़ी भाई, ज़हीर भाई, सब मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। और आज मेरे यहाँ पे आने का मकसद ये है कि मैं अपने तमाम भाइयों को अप्रिशिएट कर सकूं, इनकरेज कर सकूं। ये तमाम वो नाम हैं, ये तमाम वो शख्सियात हैं जो दीना शहर में फ़लाई जो काम है वो बहुत बढ़ चढ़ कर रहे हैं और बिल्कुल बेलौस होकर कर रहे हैं। इनका उसके पीछे कोई मकसद नहीं है, कोई सियासी मकसद नहीं है। आज भी जो ये तकरीब है, ये इसमें इन्होंने कुछ मेडिसिन्स हैं जो कि बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी थी, जो कि ये अस्पताल में आज डोनेट कर रहे हैं। उसके अलावा मेरी वो बहनें जो ज़रूरतमंद थी, उनको आज हम ये सिलाई मशीनें जो हैं ये देंगे। इसका मकसद ये है कि हम आपको हुनर दें। सिर्फ़ पैसे दे देना या माली इमदाद कर देना वो एक वक्ती इमदाद होती है, ठीक है। वो उस दिन आपको देंगे, कुछ दिन आपकी मदद करेगी, उसके बाद उसका कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन आपको कोई हुनर सिखा देना, आपको कोई ऐसी चीज़ दे देना जो आगे आपकी नस्लों के लिए भी जिसका फ़ायदा हो, मेरे ख़्याल से वो बहुत बड़ी बात है। आज जैसे आप इससे मुस्तफ़ीद हो रही हैं, कल को आप ये हुनर आगे और बच्चियों को भी सिखाएं, ताकि तमाम वो बच्चियाँ जो ज़रूरतमंद हैं अपने घरों में, वो आपसे ये हुनर सीखें और आगे अपने घरों में वो फ़ायदा करें। बाकी प्रोफेसर खुर्शीद साहब, ज़हीर भाई, शाहजी, आप सब जो हैं, आप दीने के लिए एक रहमत हैं। आप लोगों की जितनी भी, मेरे ख़्याल से हम इंसान बहैसियत इंसान तो आपको अजर नहीं दे सकते, हम आपको सिर्फ़ अप्रिशिएट कर सकते हैं। अजर अल्लाह के पास है। इंशाअल्लाह आप सब के लिए बहुत बहुत दुआएं। बहुत शुक्रिया।